मुरादाबाद तहसील सदर में गरीबों के ऊपर बारिश बनी आफत। गरीबों के कच्चे मकानों का गिरना बदस्तूर जारी है। पहले भी दर्जनों कच्चे मकान बरसात के चलते गिर चुके हैं। ऐसा ही एक मामला सामने आया है विकासखंड मुरादाबाद की ग्राम पंचायत ककरघटा का। यहाँ पर रहने वाले जसपाल पुत्र कुंदन की माली हालत बहुत खराब है। जसपाल के परिवार में पत्नी उषा, बनी बेटी हिमांशी, छोटा बेटा वंशी और योगेश 5 वर्ष है। जसपाल अपने पूरे परिवार का मेहनत मजदूरी करके पेट पाल रहा था कि भारी बरसात में जसपाल का कच्चा मकान जमीन दोज हो गया, जिस पर अब जसपाल खुले आसमान के नीचे अपने परिवार के साथ रहने को मजबूर हैं और शासन प्रशासन से उम्मीद लगाए बैठे हैं कि देश के प्रधानमंत्री आवास योजना में उसके परिवार को भी आवास का लाभ मिल जाए। तो दूसरी ओर इसी गांव में रहने वाली सोमवती पत्नी स्वा अजब सिंह एक विधवा महिला है। इसका भी कच्चा मकान भारी बरसात के चलते गिर गया है। यह गरीब महिला भी अपने परिवार के साथ पन्नी में रहने को मजबूर है। सोमवती प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से आस लगाए बैठी है कि योगी जी, हम गरीबों को इस दुख की घनी में हमारा साथ देकर सर पर छत बनवा देंगे। गांव के ऐसे दर्जनों लोग हैं जिनके ऊपर से बरसात ने छत छीन ली है। इन सभी के कच्चे मकान भारी बारिश से तबाह और बर्बाद हो गए हैं। सोमपाल पुत्र बनवारी पत्नी राजवती, इन सभी ने सरकार से गुहार लगाई है कि हमारी सरकारी मद से सहायता की जाए, जिससे हम लोगों का जीना आसान हो जाए। तहलका न्यूज के लिए नसीम खान की रिपोर्ट। क्या पुलिस मौके पर आई थी यहाँ पर? हाँ, पुलिस आई मौके पे। हाँ, क्या कोई बात को आई पुलिस। क्या कोई अधिकारी आया लोग से यहाँ पर देखने के लिए, मौका मुआयना करने के लिए? लेखपाल? हाँ, लेखपाल आए, बात को आए 5 बजे करीब। क्या बोले वो आपसे? बोले कैसा गिर गया, कैसा गिर गया। तब हमके ऐसा गिरा है एकदम भड़बड़ा के। ये आपका मकान कैसे बना हुआ पूरा? ये हमारा मकान तो। आपका? मेरा नाम जसपाल है। ये आपका मकान जो कच्चा खड़ा है, ये गिरने की कगार पे है, कोई किसी अधिकारी से आपने शिकायत की थी इसके बारे में? ये इसके कारण सेक्रेटरी आई थी और मतलब जो वो है क्या नाम है, ADO साहब भी आए थे। तो उनसे ये लेटरिन बनी थी, तो उसे क्या बोला, उनसे कही थी हमने। तो कोई भी प्रधान जी ने भी कोई सुनवाई नहीं करी, ग्राम रोजगार सेवक ने भी कोई सुनवाई नहीं करी हमारी। कि जैसे अगर आपका मकान गिर जाता है, इसका जिम्मेदार कौन होगा? ग्राम प्रधान या प्रशासन? अब ये तो उसे क्या बोले, मतलब उन लोगों से जो कहने का काम है हमने वो तो कह दिए उनसे। अब देखो, ये तो जिम्मेदार वही लोग ठहरेंगे और कौन होगा। आप क्या चाहते हो? आप ये चाहते हैं कि हमारा जो ये मकान सही हो जा, मकान मिल जाए हमें। ठीक है।